स्वागत है आपका कैपिटल टीवी में। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के वॉयेजर एक स्पेसक्राफ्ट ने सोलर सिस्टम के बाहर एक अजीब तरह की आवाज को रिकॉर्ड किया है। वॉयेजर एक इंसान की बनाई ऐसी चीज है जो पृथ्वी से सबसे दूर स्थित है। इस स्पेसक्राफ्ट के जोड़े को 44 साल पहले सौरमंडल के किनारे की ओर भेजने के लिए लॉन्च किया गया था। वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट इस दौरान सौरमंडल के किनारे को पार करते हुए उससे आगे बढ़ चुका है। ये हमारे सौरमंडल के उस हिस्से में पहुंच गया है जहां हमारे सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंचती है। ये रिपोर्ट देखिए। स्पेसक्राफ्ट में लगे उपकरणों ने स्पेस से लगातार आ रही आवाजों को समझने की कोशिश की। इसे लेकर माना जा रहा है कि ये हमारे पड़ोसी आकाशगंगा से परे ब्रह्मांड का शोर है। इस शोर को लेकर कहा गया है कि ये इंटरस्टेलर गैस या प्लाज्मा तरंगे हैं जो सितारों के बीच खाली जगह में मौजूद हैं। खगोल विज्ञान में कॉर्नेल डॉक्टरेट छात्र और इस शोर का पता लगाने वाली स्टेला कोच ओकर ने कहा कि ये आवाज बेहद ही धीमी और नीरस है क्योंकि ये उनकी बैंडविड्थ फ्रीक्वेंसी बहुत कम है। हम इस हम वाली आवाज के बारे में अधिक जानकारी का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इस खोज से पता चलता है कि वैज्ञानिकों की जानकारी की तुलना तारों के बीच बहुत कुछ हो रहा है। वैज्ञानिक अभी तक इस बात को लेकर स्पष्ट नहीं है कि वो कौन सी गतिविधि है जिसकी वजह से ये शोर हो रहा है, लेकिन उन्हें लगता है कि ये थर्मल वाले प्लाज्मा के कंपन की वजह से हो रहा है। शोधकर्ताओं को उम्मीद है कि वे वॉयेजर के जरिए सौरमंडल की सीमा पर चीजों को समझने की कोशिश कर सकते हैं। उन्हें ये भी समझने की उम्मीद है कि अंतरिक्ष का बाहरी वातावरण कैसे सौरमंडल की सीमाओं को व्यापक करता है। वॉयेजर एक स्पेसक्राफ्ट जब सौरमंडल से परे इलाके में पहुंचा तो इसने गैस में होने वाली गड़बड़ी का पता लगाया है जो बाहरी अंतरिक्ष में हो रही है। इसके लिए हमारा सूरज जिम्मेदार है और इस जानकारी को धरती पर भेजा जाएगा, लेकिन इस दौरान उसने लगातार हम जैसी आवाज का भी पता लगाया है। जॉर्ज फेल्डस्टीन खगोल विज्ञान के प्रोफेसर के वरिष्ठ लेखक जेम्स कोर्ट्स ने कहा कि बाहरी अंतरिक्ष एक बेहद ही शांत और धीमी होने वाली बरसात की तरह है। शोर प्रकोपों के मामले में ये बिल्कुल बिजली की गड़गड़ाहट की तरह होता है। नासा का वॉयेजर एक पृथ्वी से 14 अरब मील दूर मौजूद है और हर दिन ये दूरी बढ़ती जा रही है। इस वजह से ये बेहद ही सीमित संख्या में जानकारी को पृथ्वी पर वापस भेज सकता है। इस स्पेसक्राफ्ट से वैज्ञानिकों को हर सेकंड सिर्फ 160 बाइट्स जानकारी मिलती है। जब इस स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया गया था तो ये 21 किलोबाइट तक जानकारी भेज सकता था। वॉयेजर की जानकारी को पृथ्वी पर मौजूद डीप स्पेस नेटवर्क के जरिए ट्रांसमिट किया जाता है। डीप स्पेस नेटवर्क धरती पर चारों ओर डॉट की तरह फैले हुए हैं। अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कैपिटल टीवी को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।